फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। ये जो है मैं नया पेज किया हूँ आज, जिसका जो है पिछला जो मेल था वो मर गया था। जिसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर की थी आप लोग से कि माली में करीब 5 बच्चों को हैक की थी और अलहमदिल्ला 5 के 5 बच्चे बड़े हुए हैं। उसके बाद मैंने अभी ये ब्लू ट्रायंगल का नाम लगाया हूँ। ये हॉलैंड और होगुरुमो की बच्ची का है। तो इंशाल्लाह देखते हैं इसका रिज़ल्ट अच्छा मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जिसमें रेनबो स्पैंगल आए और येलो पे स्पैंगल ऑफलाइन आए। स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट ऑन ब्रीडिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।